सबसे पहले मैं आपको शानदार जॉन डियर ट्रैक्टर दिखा देता हूँ। 5210 जॉन डियर ट्रैक्टर अपने पास खड़ा हुआ है। टायर की कंडीशन आप खुद देख सकते हैं, देख लीजिए। बाकी आपको साइड शिफ्टिंग गियर इस ट्रैक्टर के अंदर मिल जाते हैं। तो भाई साहब ट्रैक्टर अपना गियर प्रो है, देख लीजिए इंजन वगैरह। तो अब मैं इसके मॉडल और रेट की बात कर लेता हूँ। तो भाई साहब इसका मॉडल जो है वो 2022 का मॉडल है, 22 मॉडल है, और इसकी कीमत जो है वो है 4.5 लाख रुपए। तो 4.5 लाख रुपए में ट्रैक्टर आपको मिल जाएगा भाई साहब। 2022 का एक मॉडल है,